तो गाइज ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ट होने वाला है ये 40 से 45,000 का जिनका बजट होता है उन लोगों के लिए होता है। क्या है दिलीप भैया, कैसे हैं? बढ़िया भैया। तो क्या क्या कंपोनेंट्स यूज कर रहे हैं इसमें जो हम कंपोनेंट्स यूज के 12400F यूज कर रहे हैं। इंटेल का 12वां जनरेशन प्रोसेसर है। अच्छा भैया। मदरबोर्ड MSI का 610 है। रैम 16GB XPG का हीट सिंक वाला यूज कर रहे हैं इसके अंदर। 512GB XPG यूज कर रहे हैं इसके अंदर। 8GB का ग्राफिक्स कार्ड इसके साथ यूज कर रहे हैं। पावर सप्लाई अपना 450 वाट गीगाबाइट का यूज कर रहे हैं और साथ में कॉर्सेर कैबिनेट यूज कर रहे हैं इसके अंदर। सिर्फ 42,000 का प्राइस है ये, GST पेड प्राइस। और इस टाइप का यदि पीसी चाहिए तो आपको स्क्रीन पे नंबर दिखेगा आपको, और हमारा ऑफिस का एड्रेस है 102 विशाल 195 नेहरू प्लेस।